एक गांव में एक मुर्गी अपने घोंसले में अंडे देती है। कुछ दिनों में अंडों से प्यारे प्यारे चूजे निकल आते हैं। एक दिन मुर्गी थोड़ी देर के लिए घोंसला छोड़ देती है। जैसे ही वह जाती है, एक बड़ा काला सांप घोंसले में घुस आता है और एक चूजे को उठा लेता है। मुर्गी लौटती है तो देखती है एक चूजा गायब है और सांप के निशान दिखाई देते हैं। मुर्गी बिना समय गंवाए निशानों का पीछा करती है। काफी दूर जाकर वह सांप को पकड़ती है। गुस्से और ममता से भरी मुर्गी सांप पर टूट पड़ती है और उसे हरा देती है। अपने चूजे को बचाकर वह खुशी से अपने सभी बच्चों को सीने से लगा लेती है।